भारत में रोजाना रेल हादसे होते हैं, लेकिन सवाल ये है गलती ट्रेन की है या हमारी। रेलवे फाटक बंद होता है, सायरन बजता है, लाल बत्ती जलती है, फिर भी लोग सोचते हैं अरे निकल जाएंगे यार। ट्रेन को रुकने में 1 किलोमीटर से ज्यादा लग जाता है, लेकिन इंसान को ये समझने में 1 सेकंड भी नहीं लगता, फिर भी नहीं रुकता। रेलवे फाटक बंद होना आपकी जिंदगी छीनना नहीं, आपकी जिंदगी बचाने के लिए होता है। एक छोटी सी जल्दबाजी घर वालों को पूरी जिंदगी का दर्द दे देती है। माँ इंतजार करती रह जाती है, बच्चे अनाथ हो जाते हैं।